ये गाड़ी हमारे पास आई थी हैरियल जो है। इस गाड़ी में प्रॉब्लम थी ओवर हीटिंग की। गाड़ी बहुत ज़्यादा ओवर हीट कर रही थी, तो हमने स्टेप बाय स्टेप चेक किया। तो ये यहाँ पर लगा है इसका वाटर पंप, ये, और ये वाटर पंप चलता है बेल्ट के साथ। तो हम ये कवर निकाल रहे हैं, दिखा रहे हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि इसकी बेल्ट टूटी है, तो देख सकते हैं ये वाटर पंप है, इस वाटर पंप की बेल्ट टूटी है। ये देख सकते हैं, ये बेल्ट ही टूट गई, तो वाटर पंप काम नहीं कर रहा था, इस वजह से गाड़ी ओवर हीट कर रही थी जो है, ये देख सकते हैं। तो भाई हमने निकाल लिया है इसका वाटर पंप, यहाँ पर रहता है और इस छोटे वाले गियर से चलता है जो है। और ये देख सकते हैं, यह है मेरा वाटर पंप जो, यह है मेरा वाटर पंप। हाँ, वाटर पंप भी ख़राब हो गया है, इसी वजह से बेल्ट टूटी है इसकी जो है। और ये मेरा नया रखा है वाटर पंप जो है, देख सकते हैं इसके अंदर ये है नया, देख सकते हैं ये नया वाटर पंप है। तो हम यही लगाएंगे और बांध के फिटिंग करके फिर देखते हैं क्या रिस्पॉन्स रहता है। बेल्ट भी नहीं चढ़ाएंगे इसमें जो है। भाई ये है मेरी बेल्ट पुरानी जो है, ये देख सकते हैं, ये टूट गई थी और ये आई है मेरी न्यू बेल्ट। तो ये बेल्ट हम चढ़ाएंगे जो है, और ये वाला वाटर पंप लगाएंगे नया जो है। और ये है मेरा गियर जिसके सहारे चलता है वाटर पंप जो है, तो अभी हम इसमें फिट करेंगे जो है नीचे की साइड, तब फिटिंग के बाद दिखाते हैं। हमने इसको लगा दिया वाटर पंप और इसकी बेल्ट भी चढ़ा दी है, ये देख सकते हैं दोनों चीज़ चढ़ा दी है। बेल्ट भी मेरी अच्छी टाइट है। बेल्ट फंसाने के लिए हमें वाटर पंप खुला रखने, झुका के बेल्ट फंसा के उसके बाद वाटर पंप कसना पड़ता है जो है। और करते हैं इसकी पूरी फिटिंग जो है। तो भाई गाड़ी हो गई मेरी कंप्लीट जो है, देख सकते हैं स्टार्ट है गाड़ी, और हमने हीट करके भी देख ली है, फैन वगैरह सब चल रहा है, ओवर हीट नहीं हो रही है। हीट होने का कारण ये बेल्ट थी जो टूट गई थी जो है, इस वजह से वाटर पंप नहीं चल रहा था जो है, तो गाड़ी हो रही थी ओवर हीट। हमने बदले है ये बेल्ट और ये वाटर पंप जो है, देख सकते हैं, और ऊपर से पानी वाला एल्बा ये है, 3 चीज़ बदली है। गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह ओके चल रही, परफेक्ट है एकदम।